ये बंदर और इसका बच्चा दोनों मिलकर रेगिस्तान में एक घर को बनाते हैं। ये बंदर का बच्चा खूब मेहनत करता है और दूर दूर से ईंटों को लाता है, तो यहाँ बड़ा बंदर भी खूब मेहनत करता और ईंटों को लाता है। फिर धीरे धीरे घर बनकर तैयार हो जाता है और एक दिन बड़ा बंदर उसी घर के अंदर आराम कर रहा होता है। तभी अचानक आसमान से एक भयानक बिजली घर पर गिर जाती है और घर टूटकर नष्ट हो जाता है और बड़ा बंदर मर जाता है। फिर बंदर का बच्चा अकेला हो जाता है और बहुत रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब